नमस्कार दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर आई है स्पेस स्टेशन से। आपको पता है कि अंतरिक्ष में 400 किलोमीटर के हाइट पर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन लगातार ऑर्बिट करता रहता है हमारे पृथ्वी के। यहां पर कई सारे एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं और कई आपको क्रू मेंबर्स भी देखने को मिलेंगे। अब आप खुद सोच के देखो, अगर ये स्पेस स्टेशन अपने ऑर्बिट से भटक जाए, अपने ऑर्बिट से इधर उधर हो जाए, तो कितनी बड़ी परेशानी आ सकती है। तो एक्चुअल में ऐसा ही हुआ। आज इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन आउट ऑफ कंट्रोल हो गया था, क्योंकि रशिया का एक मॉड्यूल था जिसने गलती से वहां पर फायर कर दिया गया गलती से, और इसी को लेकर ये पूरा आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। ये आप देख सकते हो, रशिया का ये मॉड्यूल है जिसका नाम है नौका। नौका थ्रोज इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन आउट ऑफ कंट्रोल विथ थ्रस्टर मिसफायर। तो इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में भी जानेंगे। तो काफी कुछ जानने को है, लेकिन स्टार्टिंग में मैं आपको बता दूं कि स्टडी आईक्यू आपके लिए एक ज्वाइन का बटन लाया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, स्टडी आईक्यू को सपोर्ट करना चाहते हैं, काफी लंबे समय से आप हमारे वीडियोस को देख रहे हो, तो कई लोग कहते हैं कि हम किस प्रकार से सपोर्ट कर सकते हैं। तो सिंपली जो आप वीडियो देख रहे हो उसके नीचे ज्वाइन का बटन दिख रहा होगा और वहां पर आप ज्वाइन करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं। इसकी वजह से आप जब भी कमेंट्स करेंगे, आपके नाम के बगल में बैज भी मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हुआ क्या है एग्जैक्टली। जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है वो कुछ देर तक के लिए, करीब बताया जा रहा है 47 मिनट्स तक के लिए, ये अपने आउट ऑफ कंट्रोल हो गया था। मतलब जो ऑर्बिट पे घूमता रहता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन लगातार पृथ्वी के चक्कर काटता रहता है और आपको पता होगा ये लो अर्थ ऑर्बिट में रहता है, करीब 400 किलोमीटर के डिस्टेंस पे। तो ये उसका ऑर्बिट है, इसको लगातार यहीं पर चक्कर लगाना है और इसी की वजह से यहां पर जो ग्राउंड स्टेशन है उसके साथ कनेक्शन इसका बना रहता है। लेकिन अगर ये स्पेस स्टेशन यहां पर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा, अपने ऑर्बिट से दूर चला जाएगा, तो इसकी वजह से ये कहीं पर भी खो सकता है, प्रॉब्लम आ सकती है, मुसीबत आ सकती है। और इसके अलावा यहां पर जो कम्युनिकेशन सिस्टम है उसमें दिक्कत आ जाएगी। और आपको एक और चीज मैं आपको बता दूं कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को जो पावर है वो कहां से मिलती है। यहां पर ये सोलर पैनल्स लगे हुए हैं, ये सोलर अरे लगे हुए हैं, उसकी वजह से मिलती है। तो अगर इसका एंगल चेंज हो जाएगा ऑर्बिट में, दूसरे ऑर्बिट में जाने से, तो यहां पर इसको सूर्य की रोशनी नहीं मिल पाएगी और जो पावर है वो भी इसको नहीं मिल पाएगा। तो ये बहुत बड़ा दिक्कत आ सकता है और वैसा ही कुछ प्रॉब्लम हमें यहां पर देखने को मिला। तो पहला अब यहां पर क्वेश्चन आपके मन में आएगा कि ये जो ग्लिच है, ये प्रॉब्लम है, ये किस प्रकार से अकर हुई। देखिए क्या हुआ था, रशिया का एक मॉड्यूल है। देखिए जो स्पेस स्टेशन होता है ना, आप देख पा रहे होगे यहां पर कई आपको मॉड्यूल्स देखने को मिलेंगे, अलग अलग स्पेस एजेंसीज के द्वारा अपने अपने मॉड्यूल्स लगाए जाते हैं। तो रशिया ने अभी रिसेंटली अपना एक मॉड्यूल भेजा था जिसका नाम है नौका। नौका को यहां पर रिकॉन्फ़िगर किया जा रहा था ग्राउंड स्टेशन से। मतलब रशिया के जो कंट्रोलर्स हैं वो पृथ्वी से यहां पर उसको रिकॉन्फ़िगर करने की कोशिश कर रहे थे। और अचानक से क्या देखने को मिलता है कि वो जो मॉड्यूल था उसमें यहां पर जेट लगे रहते हैं। मतलब कि अगर सपोज आपको थोड़ा बहुत एंगल चेंज करना है, कुछ करना है, तो उसमें जेट लगे रहते हैं। अचानक से वो जो जेट है मॉड्यूल का वो रीस्टार्ट हो गया और सिर्फ उसके स्टार्ट होने की वजह से जो पूरा स्पेस स्टेशन है वो अपने ऑर्बिट से दूर जाने लग गया। मतलब अपना ऑर्बिट भटक गया ये, और इसी की वजह से अचानक से स्पेस क्राफ्ट इमरजेंसी लागू करनी पड़ी नासा के द्वारा, ताकि यहां पर इसको कंट्रोल किया जा सके। इसके अलावा मैं आपको इसके बारे में बता दूं, ये जो नौका की हम बात कर रहे हैं ना, ये जो रशिया के द्वारा मॉड्यूल भेजा गया, ये थर्सडे को ही भेजा गया था और ये करीब 22 टन का लैब है। मतलब कि मॉड्यूल भेजने से क्या होगा कि जो क्रू मेंबर्स हैं वो उस लैब में जाकर एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, उनको और ज्यादा स्पेस मिल जाएगा। और ये लैब को भेजने की तैयारी करीब 2007 से चल रही थी, लेकिन कई सारे टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ रहे थे। लेकिन अब जाकर फाइनली इसको वहां पर लॉन्च किया गया था, लेकिन लॉन्च करने के जस्ट 3 घंटे के बाद ही इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। क्वेश्चन आता है कि कब तक ये प्रॉब्लम चला। मैंने आपको बता दिया करीब 45 से 47 मिनट्स के आसपास तक चला था। लेकिन ये होने की वजह से क्या हुआ कि जब ये इंसिडेंट अपने एकदम पीक पर था, 45 मिनट्स के अंदर जब ये एकदम पीक पर था, उसकी वजह से हाफ अ डिग्री पर सेकंड के हिसाब से ये अपने ऑर्बिट से भटक रहा था। जो ऑर्बिट में उसको होना चाहिए उससे हाफ अ डिग्री पर सेकंड के हिसाब से ये यहां पर उसके अंदर प्रॉब्लम आ गई थी। लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि इसको फिर कंट्रोल कैसे किया गया। देखिए यहां पर क्या होता है ना कि इसके अंदर मैंने आपको बताया अलग अलग मॉड्यूल्स लगे हुए हैं। सपोज यहां पर ये नया वाला मॉड्यूल है नौका वाला, सपोज मान के चलो इसको फिट किया गया है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे। मैंने क्या बोला कि ये इसका जो जेट है वो अचानक से स्टार्ट हो गया, जिसकी वजह से जो पूरा स्पेस स्टेशन है वो हिलने लग गया वहां से। अब इसको कंट्रोल करने के लिए दूसरी तरफ रशिया का एक और मॉड्यूल था, वहां पर उसके जेट को स्टार्ट कर दिया गया ताकि इसकी वजह से जो प्रॉब्लम हो रही है उसको काउंटर बैलेंस किया जा सके। तो दूसरी जगह के मॉड्यूल को रीस्टार्ट करके यहां पर इसको वापस से ऑर्बिट में लाया गया और जो नौका इंजन था जो रीस्टार्ट हो गया था उसको स्विच ऑफ किया गया उसके इंजन को, और पूरी तरह से वापस से जिस ऑर्बिट में था इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन वो ले आया गया।
लेकिन नेक्स्ट आप क्वेश्चन ये आता है कि क्या इसकी वजह से कोई डैमेज हुआ, मतलब कि क्या कोई ऐसी दूसरा स्पेसक्राफ्ट था, कुछ था ऐसा जो इसकी वजह से टकराया। देखिए ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन हाँ इसमें चिंता की बात यह होती है कि उसके अंदर क्रू मेंबर्स हैं, 2 रशियन कॉस्मोनॉट्स हैं वहां पर। ध्यान रखिएगा, एस्ट्रोनॉट को रशिया में कॉस्मोनॉट्स कहते हैं। नासा के 3 एस्ट्रोनॉट्स मिलेंगे, जापानीज एस्ट्रोनॉट भी था वहां पर, और एक यूरोपियन स्पेस एजेंसी का भी एस्ट्रोनॉट था जो कि फ्रांस से था। तो इतने सारे एस्ट्रोनॉट, आपको 7 क्रू मेंबर्स थे, उनके ऊपर प्रॉब्लम आ सकती थी, लेकिन ऐसा कोई डेंजर उनके ऊपर नहीं आया। बाद में इसको लेकर बताया गया। लेकिन इसकी वजह से क्या है कि आज फ्राइडे को नासा के द्वारा एक एक्सपेरिमेंट किया जाना था। वो लोग कुछ स्टार लाइनर कैप्सूल भेजने वाले थे एक्सपेरिमेंट के तौर पे। इस एक्सपेरिमेंट को अगले 3-4 दिन के लिए पोस्टपोन कर दिया गया। बस यही अब प्रॉब्लम आई है। लेकिन एक क्वेश्चन मन में आता है कि अगर बाई चांस, सपोज ये मैंने आपको बताया जो स्पेस स्टेशन था, अगर ये अनकंट्रोल हो जाता, बाई चांस ये दूर जाने लगता, तो क्या इसके अंदर जो क्रू मेंबर्स है, क्या उनकी लाइफ बचाई जा सकती थी? बिल्कुल बचाई जाती है। मैं आपको बता दूं कि वहां पर एक इमरजेंसी के लिए स्पेस एक्स क्रू कैप्सूल रखा हुआ है। तो अगर इस तरह की कोई दिक्कत आती है तो यहां पर जो क्रू मेंबर्स हैं तो इस कैप्सूल के अंदर बैठ सकते हैं और अपने आप को डिटैच कर सकते हैं वहां से, ताकि वो बचकर वापस से पृथ्वी पर आ सकें। तो इस तरह की चीजें पहले से इमरजेंसी के तौर पर तैयार की हुई हैं, ताकि अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में तो ये बच सकें। तो ये पूरा मामला था। लेकिन जाने से पहले इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में भी मैं आपको जल्दी से बता देता हूं। देखिए कोई भी जो स्पेस स्टेशन है ये क्या होता है, ये एक प्रकार का आप लैबोरेटरी कह सकते हो, मतलब धरती पे होते हैं लैबोरेटरी, लेकिन ये स्पेस में है। अब स्पेस में आपको क्यों जरूरत पड़ती है? जाहिर सी बात है, वहां पर ग्रेविटी नहीं होता, और उस कंडीशन में हम किस प्रकार के एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं, लाइफ से रिलेटेड, बायोलॉजी से रिलेटेड बहुत सारी चीजें होती हैं, जो ह्यूमन फिजियोलॉजी हो गया, फिजिकल मटेरियल हो गया, किस तरह से रिएक्ट करेंगी स्पेस में, इसको लेकर एक्सपेरिमेंट किया जाता है। जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, याद रखिएगा 1998 में इसकी शुरुआत की गई थी, और 5 स्पेस एजेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। नासा, रॉस्कोमॉस हो गया रशिया का, जापान का जैक्सा हो गया, यूरोप का यूरोपियन स्पेस एजेंसी, और कनाडा भी इसके अंदर शामिल है। और पिछले 20 वर्षों से इसने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए हैं, और करीब $150 बिलियन का पूरा ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन आप कह सकते हो, मतलब उसकी जो वर्थ है इतनी बताई जाती है। करीब 19 कंट्रीज से लोग विजिट किए हैं। टोटल इसके अंदर 243 पीपल विजिट कर चुके हैं अभी तक, बताया जाता है। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों रिगार्डिंग जो आउट ऑफ कंट्रोल गया था। आई होप कि इसके बारे में सब कुछ जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ये न्यूज में चल रहा था कि जो अर्टेमिस प्रोग्राम है, जो कि नासा के द्वारा लॉन्च किया जाएगा 2024 में, क्या बता सकते हो ये किस चीज से रिलेटेड है? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही। वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। और जैसा मैंने बताया कि अगर आप स्टडी आईक्यू को सपोर्ट करना चाहते हैं, सिंपली क्लिक ऑन द ज्वाइन बटन और आप हमें मदद कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट टाइम। टिल देन, थैंक यू वेरी मच, सी यू सून।